अगर कहीं कार्यक्रम 9 बजे रात्रि में हो, शाम के 6 बजे से साउंड सिस्टम लगाएगा, एक ही बात बोलते रहेगा, बस हेलो चेक, हेलो चेक। अब इतनी आदत लग गई, इतनी लत लग गई, वो जब सोता था तो सपने में भी एक ही बात बोलता था, हेलो चेक, हेलो चेक। अचानक एक दिन उसकी शादी हो गई। अच्छा। और अगले ही रात पत्नी के बगल में सोया हुआ था। मध्य रात्रि 1 बजे, सुहाग रात में, हाँ, मध्य रात्रि 1 बजे में सपने में फिर एक ही बात बोलना शुरू कर दिया, हेलो चेक, हेलो चेक। पत्नी से रहा नहीं गया, पत्नी उठी मारी एक लात, बोले ससुरा भर रात चेके करेगा कि प्रोग्रामों शुरू करेगा।